وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد اور ثنا تعریف و توصیف اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر کے ہم کو دعا کرنا سکھایا. اللہ رب العالمین تو عالم الغیب ہے, زبانوں کا پیدا کرنے والا ہے, دل کے حالات کو جاننے والا ہے. اللہ سے مانگنے کے لیے کسی زبان کی قید نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو ہر زبان جانتا ہے, آپ جس زبان میں بھی مانگیں اللہ آپ کی دعائیں سن سکتا ہے, آپ کی فریادیں قبول کر سکتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے پابندی بھی نہیں لگائی ہے کہ آپ کو خاص کسی ایک زبان میں ہی دعا مانگنی ہے, آپ کسی بھی زبان میں دعا مانگ سکتے ہیں. پر برکت والی بات یہ ہوتی ہے کہ بندہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں سیکھ کر کے اللہ کے نبی کی دعاؤں سے دعا مانگے. اس کے بہت سارے فائدے ہیں. پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جوامع الکلیم دیا تھا. جوامع الکلیم آپ جانتے ہیں کہ اس کو کہتے ہیں؟ ہاں, جوامع الکلیم جو ہے وہ کہتے ہیں, اللہ کے نبی نے فرمایا مجھے پانچ چیزیں ایسی دی گئیں جو مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دی گئیں. اس میں سے ایک ہے جوامع الکلیم. جوامع اصل میں جامع سے بنا ہے. جامع مطلب ہوتا ہے جمع کرنے والا. جوامع الکلیم کا مطلب ہوتا ہے, اور کلیم کہتے ہیں کلمات کو, کلمات یعنی سینٹینسز. تو اللہ کے نبی کو ایک خاص صلاحیت اللہ نے یہ دی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کم لفظوں میں زیادہ معانی جمع کرنے کی صلاحیت رکھتے تھے. چھوٹا لفظ بولتے تھے لیکن اس کے معنی بہت زیادہ ہوتے تھے. جیسے ابھی ہم دعاؤں میں دیکھ رہے ہیں نا, اب ان دعاؤں کی شرح کرے تو ہر لفظ کی شرح کے لیے آدھا ایک گھنٹہ درکار ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے, کم لفظوں میں اللہ تعالیٰ نے زیادہ بڑی بات کہہ لینے کی صلاحیت اور قوت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی تھی, بلکہ ایک اللہ کے نبی کے معجزات میں سے اور خصوصیات میں سے خصوصیت ہے. تو کیونکہ اللہ کے نبی ہر بات جامع انداز میں کر سکتے تھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں بھی جو ہوتی ہیں وہ اللہ کے نبی کی بہت جامع ہوتی ہیں. یعنی کم لفظوں میں بندہ بڑی چیزیں اللہ تعالیٰ سے مانگ لیتا ہے. ہاں, اور اللہ تعالیٰ کو جامع دعائیں پسند ہیں. تو پہلا فائدہ تو یہ ہوتا ہے. دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے دعاؤں کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں جو ہیں وہ معصوم دعائیں, غلط نہیں ہو سکتی ہیں, وہ اس میں کوئی غلطی نہیں ہو سکتی ہے نا. یعنی آج کل بازار میں جو ہے نا وہ الگ الگ مشائخ کی دعاؤں کا مجموعہ بھی بکتا ہے, فلاں شیخ کا مجموعہ, فلاں شیخ کا وظیفہ جو وہ کیا کرتے تھے تو ان کے شاگردوں نے مرتب کر دیا ہے. پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم ہے, اللہ کے نبی کی دعا غلط نہیں ہو سکتی. بندے سے مانگنے میں غلطی ہو سکتی ہے کیونکہ وہ آداب اور اصولوں سے ویسا واقف نہیں ہے جیسا اللہ کے نبی علم والے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں بھی اللہ کے نبی کی ذات کی طرح معصوم ہوتی ہیں, خطاؤں سے پاک ہوتی ہیں, اس میں غلطی نہیں ہوتی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ کیا مانگنا ہے یہ اللہ کے نبی سے بہتر کوئی نہیں جانتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں مطالب بہت اعلیٰ ہوتے ہیں, بہت اعلیٰ چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانگتے ہیں. عام بندے کا دماغ وہاں تک نہیں پہنچ پائے گا کہ مجھے یہ بھی مانگنا چاہیے. جیسے کل کی دعا میں ہم نے دیکھا کتنی پیاری پیاری چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں میں مانگتے تھے. تو اس لیے بہتر ہے کہ اللہ کے نبی کی دعائیں سیکھ کر کے ان سے دعائیں مانگی جائیں. باقی اپنی زبان میں بھی دعا بندے کو مانگتے رہنا چاہیے. بعض مرتبہ جو ہے وہ خشیت اور خوف, جو احساسات اور جذبات اس کے اپنی زبانوں میں امنڈ کے آ پاتے ہیں, وہ یاد کی بھی دعاؤں میں نہیں لا پاتا ہے وہ. تو اپنی زبان میں بھی دعائیں مانگتے رہنی چاہیے, لیکن اللہ کے نبی کی دعاؤں کو بھی سیکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. آج جس دعا کا میں نے انتخاب کیا ہے, حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ کم ہی ایسا ہوتا تھا کہ اللہ کے رسول اپنے صحابہ کی مجلس سے اٹھے ہوں اور اپنے صحابہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا نہ دی ہو. یہ دعا پڑھے بغیر اللہ کے نبی کم ہی ایسا ہوتا تھا کہ مجلس سے اٹھتے تھے. جب بھی مجلس سے اٹھتے یہ دعا ضرور پڑھتے. کیا دعا ہے؟
अल्लाह मक्सिम लना मिन खशियतिका मा यहूलू बना बैनना व बैना मासियतिक मा यहूलू बिही के अल्फाज भी बा जगह पर, कि अल्लाह ताला हमको अपनी ऐसी खशियत अता फरमा दे जो हमारे और तेरी नाफरमानी के दरमियान हायल हो जाए। कल भी हमने एक दुआ पढ़ी थी जिसमें अल्लाह के नबी सल्लम अल्लाह से अपनी खशियत दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला अपनी खशियत अता फरमा दे। खशियत का मतलब क्या होता है? हाँ, खशियत मतलब खौफ, डर। लेकिन अरबी में हर किस्म के डर को खौफ या खशियत नहीं कहते, यानी खौफ तो हर तरह के डर को कहते हैं, खौफ और डर बहुत सारी चीज़ों का होता है, अलग अलग तरह का होता है। जैसे इंसान जानवरों से डरता है, सांप बिच्छू से डरता है, शेर से डरता है, इंसान मर्ज से डरता है, इंसान मौत से डरता है, इंसान दुश्मनों से डरता है, इंसान जो है वो माल में नुकसान से डरता है, किसी की बीमारी से डरता है। डर अलग अलग तरह के होते हैं। खशियत ऐसे डर को कहते हैं जिसमें ताज़ीम हो, किसी की अजमत और बड़ाई की वजह से उससे डर जाना। हाँ, ये खशियत है, ये अलग टाइप की खशियत। अल्लाह से जो हम डरते हैं वो ऐसा नहीं डरते ना जैसा हम सांप बिच्छू से डरते हैं। अल्लाह का डर वो वाला डर नहीं है जो हम मर्ज से या मौत से जैसा डरते हैं। किसी की अजमत का एहसास करते हुए उससे डरना, इसको खशियत कहते हैं। हाँ, तो यानी अल्लाह ताला से बंदा ये मांग रहे, अल्लाह ताला मुझे अपनी ताज़ीम और अजमत का ऐसा एहसास मेरे दिल में डाल दे कि तेरा खौफ मुझे पैदा हो जाए। माँ तहूल बिही बैनना व बैना मासियतिक, जिसके ज़रिए से माँ यहूल बैनना व बैना मासिक भी है, कि जिसके ज़रिए से जो खशियत तेरी नाफरमानी और मेरे दरमियान हायल हो जाए। यानी बंदा जब अल्लाह की नाफरमानी कर रहा होता है तो क्यों कर रहा होता है? क्योंकि उसको अल्लाह ताला का डर नहीं रह गया है। अल्लाह ताला, और अच्छा, डर क्यों नहीं रह गया? क्योंकि अल्लाह की अजमत का एहसास नहीं है, अल्लाह की पकड़ की शिद्दत उसको नहीं पता है, अल्लाह का अजाब कितना दर्दनाक है ये उसको अंदाज़ा नहीं है अभी। हाँ, तो अल्लाह ताला ऐसा डर दे दे जो मुझे गुनाहों से रोक ले जाए। हाँ, माँ यहूल बैनना व बैना मासियत, गालिबन बाज़ रिवायतों में अल्फाज माँ तहूल बिही बैनना व बैना मासियत, कि जिसके ज़रिए से तू मुझको और तेरी दरमिया नाफरमानी के दरमियान वो गौफ खौफ हायल हो जाए, वो खौफ आड़ बन जाए, है ना। तो अजमत का एहसास अल्लाह, इसलिए मैं पहले भी मैंने कहा है ना कि अल्लाह की सिफात का जितना आप इल्म हासिल करेंगे उतना खशियत पैदा होगी दिल के अंदर। भाई जैसे अल्लाह की सिफात में एक सिफत है बदला लेना, बदला लेना अल्लाह की सिफत है कि नहीं? हाँ, इन्ना मिनल मुजरिमीना मुंतकीमून, हम मुजरिमों से इंतकाम लेंगे। एक फयंतकीम भी कुरान में कहीं आया है ना, ज़ुन्तिकाम, अज़ीज़िन ज़ुन्तिकाम, अल्लाह इंतकाम लेने वाला है। हाँ, फ़यंतकीमू का भी लफ्ज़ कहीं पर आया कि अल्लाह ताला इंतकाम लेगा। यानी आप सोचिए, गुनाह करते हुए अगर बंदा ये सोच ले अल्लाह इसका बदला ले सकता है, मैं नमाज़ छोड़ रहा हूँ अल्लाह बदला ले सकता है इसका, मैं रोज़े छोड़ रहा हूँ अल्लाह बदला ले सकता है, मैं एक मजबूर आदमी पर बेकस आदमी पर ज़ुल्म कर रहा हूँ इसकी तरफ से कहीं अल्लाह बदला लेने पर आ गया, तो अल्लाह का बदला कितना ख़तरनाक होगा। अल्लाह जब बदला लेने पर आएगा तो उसका बदला कितना ख़तरनाक होगा। तो अल्लाह के अजाब की शिद्दत, उसकी कुदरत की शिद्दत, अल्लाह रब्बुल आलमीन के पकड़ की शिद्दत, इसका एहसास दिल में पैदा होता है तो खौफ पैदा होता है। उस खौफ को क्या कहते हैं? खशियत। बंदा कह रहा है अल्लाह मक्सिम लना, यानी अल्लाह मेरी किस्मत में लिख दे, मेरे रिस्क में अपना ऐसा खौफ लिख दे जो तेरी नाफरमानी और मेरे दरमियान हायल हो जाए, आड़ बन जाए, जब भी मैं कोई गुनाह करने के लिए जाऊं तेरी खशियत मुझको उस गुनाह से रोक ले जाए। और वमिन ताती का मा तो बल्ले गुना भी ही जन्नत तक, और अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी इताअत और फरमा बरदारी ऐसी अता फरमा दे जो फरमा बरदारी मुझे जन्नत तक लेकर चले जाए, फरमा बरदारी की वो तौफीक दे। फरमा बरदारी डायरेक्ट तो जन्नत तक नहीं लेकर के जाएगी, फरमा बरदारी अल्लाह ताला की रहमत का सबब बनती है, वो रहमत बंदे को जन्नत तक ले जाएगी। कोई भी बंदा अपने अमल से जन्नत में नहीं जा सकता जब तक उस पर अल्लाह ताला की रहमत ना हो। पर रहमत अल्लाह ताला की किन लोगों पर होती है? जो अल्लाह के फरमा बरदार होते हैं। डायरेक्ट अमल बंदे को जन्नत में नहीं ले जा सकता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई भी बंदा अपने अमल से जन्नत में नहीं जा सकता है। तो सहाबा कराम ने को लगा शायद हमारी बात हो रही होगी, तो अल्लाह के रसूल कहा अल्लाह के रसूल आप तो जा सकते हैं, आप इतना अमल करते हैं। फरमाया मैं भी नहीं, अमल से कोई जन्नत में नहीं जा सकता है जब तक कि अल्लाह ताला रहम ना करे। पर अल्लाह ने उसूल क्या बनाया है? अल्लाह रहम किन पे करता है? जो अल्लाह ताला के फरमा बरदार बंदे होते हैं।
तो अल्लाह ताला वो फरमा बरदारी बना दे जिसके ज़रिए से तेरी रहमत हमको जन्नत तक पहुँचा दे, यानी फरमा बरदारी ऐसी जो जन्नत तक के पहुँचा सके, वो ऐसी फरमा बरदारी अता फरमा दे। और ये बड़ी प्यारी बात अल्लाह के नबी ने मांगी, वमिन अल्यकीनी मा तुहविनु बिही अलैना मुसीबाती दुनिया, या बाद रिवायतों में मसाइब दुनिया भी आया है। अल्लाह ऐसा यकीन अता फरमा दे जो दुनिया की मुसीबतें हम पर हल्की कर दे। यकीन किसको कहते हैं? ईमान को। बंदे का ईमान आखिरत पर अल्लाह की ज़ात पर जितना मजबूत होता है दुनिया की मुसीबतें उसको उतनी हल्की लगती हैं। इसलिए ईमान वाले बंदे दुनिया की मुसीबत को कोई बहुत ज़्यादा भाव नहीं देते। पहला यकीन तो होता है कि मेरा रब मेरे साथ है, तो जो मुसीबत मुझे मुसीबत लग रही है मेरे रब ने इंशाअल्लाह उसमें मेरे लिए खैर रखा होगा। जैसे सूरह यूसुफ में हम देख रहे हैं ना भाई, जेल में डाले गए, 7-8 साल तक जेल में रह रहे हैं, पर अल्लाह पे यकीन है कि शायद ये मुसीबत ही मेरे लिए खैर का बाइस हो, और अल्लाह ताला ने उसको खैर का बाइस बना दिया। तो जब बंदे का अल्लाह की ज़ात पे यकीन मजबूत होता है ना, वो मुश्किल तरीन हालात में भी घबराता नहीं। वो कई बार मैंने मिसाल दी कि हज़रत अबू बकर के साथ हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और दुश्मन बिल्कुल सर पे खड़े हैं, और अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, घबराओ नहीं अल्लाह हमारे साथ है। सामने एक बंदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक पेड़ में छाए साए में सोए हैं, तलवार लटका दी है, बद्दू आता है तलवार निकाल करके खड़ा हो जाता है, जगाता कहता है अब मुझको तुमसे कौन बचाएगा। अल्लाह के नबी कोई घबराहट कुछ घबराहट नहीं करे, अल्लाह बचाएगा। हाँ, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में डाले जा रहे हैं, बच्चे को ज़बह करने का हुक्म आ गया है, बच्चे और बीवी को छोड़ करके आ गए सहरा के अंदर, इतनी मुसीबतें आ रही हैं। ये मुसीबतें दुनिया वालों के ऊपर आ जाएँ तो टूट जाए दुनिया वाले, पर जिनका अल्लाह की ज़ात पर यकीन मजबूत होता है उनको दुनिया की मुसीबत उनके लिए हल्की हो जाती है। तो अल्लाह हमको भी ऐसा यकीन दे दे कि दुनिया की मुसीबतें हमारे लिए हल्की हो जाएं। और व मत्तेना भी अस्माइना व अबसारीना व कुवातीना, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको फ़ायदा उठाने की तौफीक नसीब फरमा, किससे? बे अस्माइना अपनी समाअत से, अपने कानों से, व अबसारीना अपनी आँखों से, व कुवातीना और अपनी क़ुवतों से, यानी जो भी अल्लाह ताला तूने हमको सोचने की समझने की देखने की सलाहियतें दी हैं उससे हमको फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमा। भाई इनसे फ़ायदा उठाने का मतलब क्या है? सबसे पहली बात यह है कि आँखों से फ़ायदा उठाने की आदमी हक देख सके। अगर हक नहीं दिखाई दे रहा उसको तो आँखें किसी कायदे की नहीं है। सूरज निकलता दिख रहा है उसी की पूजा करने लग रहा है, सूरज के रब तक नहीं पहुँच पा रही उसकी आँखें। हाँ, वो ज़मीन पर अल्लाह ताला की मुख्तलिफ मखलूक़ात को देख करके खालिक की अज़मत को नहीं समझ पा रहा है, तो उसने अपनी आँखों से कोई फ़ायदा नहीं उठाया। जैसे काफिर के बारे में अल्लाह ने क्या फरमाया, लहुम कुलूबुल्ला यफ़क़हूना बिहा, उनके पास दिल है लेकिन गौर नहीं करते, कान है लेकिन सुनते नहीं, आँखें हैं लेकिन देखते नहीं, उलाइका कल अनआम, वो तो जानवरों की तरह है। हाँ, फ़इन्नहा ला तअमल अबसार वलाकिन तअमल क़ुलूबुल्लती फ़िस्सुदूर, आँखें अंधी नहीं होती, सीने के अंदर जो दिल है वो अंधा हो जाता है, काफिर का दिल अंधा हो जाता है, तो आगे देख करके भी नहीं देख रही होती है। तो अल्लाह ताला जब तक हमको ज़िंदा रख, मा अबकई तना मा अहियई तना, बाज़ रिवायतों में मा अबकई तना का लफ्ज़ है कि जब तक हमको ज़िंदा रख अपनी आँख कान और अपनी कुव्वतों से फ़ायदा उठाने की तौफीक नसीब फरमा, वजअलहुल वारिस मिन्ना, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक कि हम जिंदा रहें इन चीज़ों से हमको फ़ायदा उठाने की तौफीक दे, वजअल सारना अला मन ज़लमना, और अल्लाह ताला जिन्होंने हम पर जुल्म किया उनसे तू बदला ले ले। बंदा कमज़ोर है, बेबस है, लाचार है, तो कमज़ोर और बेबस और लाचार ताकतवर की बारगाह में जा कर के शिकायत करता है जालिमों की। बंदा अल्लाह के हुजूर में पहुँचाए, अल्लाह ताला से कह रहा है अल्लाह ताला हम बदला लेने पे कादिर नहीं है पर तू बदला लेने पे कादिर है। कमज़ोर आदमी की कमज़ोरी से जब अल्लाह ताला की ताकत मिलती है तो वो भी ताकतवर हो जाता है, और ख़ास तौर पर अगर मज़लूम है तो मज़लूम की फरियादें तो अल्लाह ताला की बारगाह में और जल्दी कबूल होती। बल्कि अल्लाह के नबी हमने फरमाया इत्तकीदा वतल मज़लूम व इनका न काफिरन, मज़लूम की बद्दुआ से बचो वो काफिर ही क्यों ना हो, काफिर भी है तो उसकी बद्दुआ भी अल्लाह ताला कभी कबूल कर लेता है। तो अल्लाह ताला जिन्होंने हम पर जुल्म किया है, ख़ास तौर पे इस वक्त जो हालात हैं दुनिया के हमारे फ़िलिस्तीनी भाइयों के साथ, ख़ास तौर पे गज़ा के हमारे भाइयों के साथ, खसूसी तौर पे इस दुआ का एहतराम करना चाहिए कि अल्लाह ज़ालिम अपने आप को बहुत ताकतवर समझ रहा है लेकिन उसके टैंक, उसकी फ़ौजें, उसके सारे आलात हर्ब व ज़र्ब तेरी कुव्वत के आगे कुछ नहीं है।
तो तुझको तेरी कुव्वत का वसीला दे करके और हवाला दे करके अल्लाह ताला हम मजबूर और बेकस लोग फरियाद करते हैं कि जिन्होंने हम पर जुल्म किया है, हमारे बच्चों को मारा है, हमारे घरों को तबाह किया है, अल्लाह ताला हमारी तरफ से तू उनसे बदला ले। हाँ वज अलसारना अला मन ज़रमना वंसुरना अला मन आदाना, और अल्लाह ताला जो हमारे साथ दुश्मनी करने वाला है उसके मुकाबले में हमारी मदद आ फरमा। वला तजअल मुसीबतना फ़ी दीनिना, और अल्लाह ताला हमारी दीन को मुसीबत में का शिकार नहीं करना। इससे पहले मैंने बताया कि एक मुसीबत होती है दुनिया की मुसीबत और एक होती है दीन की मुसीबत। दुनिया की मुसीबत आदमी बीमार हो गया, फ़क्र फाका आ गया, किसी की मौत हो गई। दीन की मुसीबत बंदे का अकीदा ख़राब हो गया, उसके अकीदे में तौहीद में खलल आ गया, उसकी अकीदे में कहीं पर बिदअत का शिकार हो गया, या अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ करने लगा, नमाज़ें छोड़ने लगा, रोज़े कज़ा कर रहा है, ज़कात नहीं अदा कर रहा है, वालदेन की नाफरमानी कर रहा है, पड़ोसियों को सता रहा है, ये सब क्या है? दीन की मुसीबत है। दुनिया की मुसीबत दुनिया के साथ ख़त्म हो जाएगी, दीन की मुसीबत का असल नुकसान तो मौत के बाद उठाना पड़ेगा। तो अल्लाह ताला हमारे दुनिया हमारे दीन को किसी भी मुसीबत में मुबतला नहीं करना, दीन में होने वाली मुसीबतों और आजमाइशों से अल्लाह हमको बचा करके रखना। वला तजअल दुनिया अकबर हम्मिना व मबलग इल्मिना, और अल्लाह ताला दुनिया को हमारी सबसे बड़ी चाहत मत बनाना। दुनिया चाह ले बंदा ये उतना बड़ा मसला नहीं है, लेकिन दुनिया ही चाह रहा है, आखरत की कोई फिक्र ही नहीं, अल्लाह ताला को राज़ी करने का कोई शौक़ ही नहीं, दीन का इल्म भी हासिल नहीं कर रहा, दीन पे अमल कर भी कोई जज्बा नहीं है, बस ले दे कर के दुनिया करियर का भूत उसके सर पे सवार है। कितना पैसा आ जाए, कितना माल बना लूँ, कितनी प्रॉपर्टी बना लूँ, कैसी जायदादें खड़ी कर दूँ, सारा उसका शौक, उसका ज़ौक, उसकी चाहतें आरजुएँ सब दुनिया की गिर्द घूम रही हैं। एक लानत ज़दा ज़िंदगी है। अल्लाह के नबी ऐसी ज़िंदगी से पनाह मांगते थे। वला तजअल दुनिया अकबर हम्मिना, अल्लाह ताला हमको दुनिया परस्तों में से मत बनाना। दुनिया परस्त कौन होता है? अल्लाह के नबी ने फरमाया तईस अब्दुद्दीनार तईस अब्दुद्दिरहम, दिरहम का बंदा हलाक हो गया, दीनार का बंदा हलाक हो गया। तो कौन है क्या मुशरिकीन ऐसे दीनार दिरहम रख के उसकी पूजा थोड़ी करते थे? ये वो लोग थे यानी जिनके लिए बस दीनार और दिरहम ही ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद है, और कुछ इसी के लिए जीते हैं, इसी के लिए जीते हैं, इसी के लिए मरते हैं, इसी के लिए खाते पीते हैं, सारी तवज्जो मेहनत सारा जहन जो है हमेशा बस माल ही, उसमें दिमाग में हमेशा पैसा ही घूमता रहता है। हाँ फिक्रमंदियों का महवर हमेशा दुनिया ही रहती है। अल्लाह हमको ऐसा नहीं बनाना। वला तजअली दुनिया अकबर हम्मिना वला मबलग इल्मिना, हमारे इल्म का मबलग कि हमको बस दुनिया ही के बारे में सब इल्म है। सही से भी सूरह फातिहा नहीं पढ़ना कभी सीखा, सॉरी इखलास नहीं पढ़ना आया, दरूद सही से पढ़ना नहीं आता है, नमाज़ें दुरुस्त नहीं हो पाई, और दुनिया के बारे में पूछ ले तो आसमान ज़मीन के कलाबे मिला देंगे। हाँ स्टॉक मार्केट से लेकर के असेंबली और पार्लियामेंट तक हर चीज़ पर बयान मौजूद है, क्रिकेट के मैदानों से लेकर फिल्म इंडस्ट्री तक कोई भी पूछ कुछ भी पूछ लो सब बता ले जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सही से बोलना नहीं आता है, शहादत का कलमा सही से पढ़ना नहीं आता है। आप ऐसे लोग आपको मिलेंगे कलमा शहादत सही से नहीं पढ़ पाते। तो ये कितनी मनी इतना अंग्रेज़ी इतनी सीख ली है कि अंग्रेज़ों को अंग्रेज़ी पढ़ा देंगे, और बाप की मौत हो गई पर जनाजे की नमाज की दुआ नहीं आती है। ये कितनी मतलब लानत ज़दा ज़िंदगी है ना, कि सारी मालूमात का महवर क्योंकि हमेशा दुनिया रहे तो दुनिया बहुत सीख ली। हाँ इंग्लिश फ्रेंच जापानीज़ सब आ गया पर जो कुरान की ज़बान है वो नहीं सीख सका, छोटी छोटी दुआएं उसको नहीं याद हुई हैं। तो ये ज़िंदगी अच्छी नहीं। वला तुसल्लित अलैना मल्ला यरहमना, और अल्लाह ताला ऐसे लोगों को हम पर मुसल्लत मत फरमाना जो हम पर रहम ना करें। ऐसे लोगों को इख्तदार और कुव्वत, क्योंकि कुव्वत इख्तदार किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। हुकूमत अल्लाह देता है, हुकूमत अल्लाह छीन लेता है। अल्लाह ऐसे लोगों को हमारा हकीमत बनाना जो हम पर रहम ना करें। वला तुसल्लित अलैना मल्ला यरहमना, तो ये दुआ है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कम ही ऐसा होता था कि किसी सहाबा की मजलिस में हो और इस दुआ के बगैर अल्लाह के नबी उठ जाए। तो इसको आप लोग याद भी कर सकते हैं, ग्रुप में मैंने भेज दिया था सुबह ही, और अगर ज़बान से अरबी अल्फाज ना भी याद हो तो कम से कम उर्दू में तो ये चीज़ें आप बोल ही सकते हैं, अपनी ज़बान में इस दुआ मांग ही सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको इन दुआएं जो हम कर रहे हैं उनको कबूलियत की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जिद इबादुर्रहमान के प्लेटफॉर्म से होने वाली दावत व तबलीग के मिशन को आगे बढ़ाने में हमारा भरपूर साथ दें। इल्म व अमल से नाता जोड़ने के लिए अहले इल्म से जुड़ें। मस्जिद इबादुर्रहमान के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। फजज़ाकुमुल्लाहु।